हेलो दोस्तों, देखिए 44 इसका एम्पलीफायर बोर्ड है और इसका आईसी जल गया है। देख सकते हैं आप, यहाँ पर इसका आईसी जल गया है, तो हम इसे चेंज करेंगे दोस्तों। और ये दोस्तों मैं कवरा से लेकर आया था दोस्तों, पुराना आईसी है। देख सकते हैं इसका मदरबोर्ड टूट गया था ना, तो मैं आईसी ले आया दोस्तों। इसका वैल्यू सेम नहीं है, देखेंगे काम करता है कि नहीं करता है। तो हम पहले इसे इसमें सेट कर देते हैं। इसको डिसोल्डरिंग कर लिया हूँ दोस्तों। तो देख सकते हैं इसको सेट करने के बाद इसे लिवा देना है, और लिवाने के बाद इसमें हीट सिंक लग जाएगा दोस्तों। स्क्रू लगा देंगे ना तो हीट सिंक लग जाएगा। अब इसे चेक करते हैं।